क्या आप भी बहुत ज़्यादा खांसी से परेशान हैं? इतनी खांसी होती है कि रात भर नींद नहीं आती है, बार-बार बलगम आता रहता है, खर-खर की आवाज़ आती है गले से। तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके साथ 2 ऐसे घरेलू नुस्खे शेयर कर रही हूँ, जिसे इस्तेमाल करने के बाद आपका जो बलगम है, वो धीरे-धीरे बाहर निकल जाएगा और आपकी सारी खांसी छूमंतर हो जाएगी। मैं गीता वर्मा, गीता की न्यू रेसिपीज हिंदी में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे जो नुस्खे में मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ, वो सबसे पहली और सबसे अहम चीज़ है पीपली। ये एक तरह का मसाला होता है और ये कितनी भी भयंकर आपको खांसी हो गई हो, बलगम हो गया हो, उसे दूर करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। कहने को एक मसाला है, पर इसमें बहुत सारे गुण हैं। जैसे काली मिर्च होती है, मसाला होती है, पर आपकी खांसी को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। और ये तो उससे भी बढ़िया है, क्योंकि ये सारा बलगम आपका धीरे धीरे बाहर निकाल देगा। ये आपको किसी भी परचून की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा, आप ले सकते हैं। हमें क्या करना है, इस तरह से इसे कूट लेना है। कूटने से क्या होगा, ये थोड़ा सॉफ्ट होता है, पाउडर तो आपका नहीं बनेगा। अगर आपको पाउडर इसका बनाना चाहते हैं तो हल्का सा तवे पे इसको भून के फिर कूटना पड़ेगा, तब पाउडर तैयार होगा। यहाँ पे हमें पाउडर की ज़रूरत नहीं है। इस रेमेडी में हम इसे ऐसे ही यूज़ करेंगे। जब इसे आप कूटेंगे ना, तो ये इस तरह से थोड़ा सा फ्लैट हो जाएगा, बिल्कुल पाउडर नहीं होता है। कोई दिक्कत नहीं है, हमें बस इतना ही इसे करना है। अब इसे यूज़ कैसे करना है, एक कोई भी चाय का पैन ले लीजिए, उसमें 1 गिलास पानी डाल दीजिए और ये जो पीपली है ये इसके अंदर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे 4 पीपली का इस्तेमाल किया है। अब दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे डालूँगी वो है लौंग। लौंग जो होती है वो भी खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। कितनी भी आपको खांसी हो रही हो, अगर लौंग मुंह में रख लेंगे ना, तो काफ़ी देर तक आपको खांसी नहीं उठेगी। अब हमें क्या करना है, इस पानी को उबलने देना है। जैसे जैसे पानी उबलेगा, जितना भी लौंग का और पीपली का फ्लेवर है वो सारा पानी के अंदर चला जाएगा। अब एक चीज़ मैं इसमें और डाल रही हूँ, जिसे कहते हैं अजवाइन, और ये भी हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। और ये कितनी भी आपको खांसी जुकाम हो ना, उसमें बहुत ज़्यादा मदद करती है। काफ़ी गर्म तासीर की होती है। इससे आपका जो खांसी जुकाम है बहुत जल्दी ठीक होता है। यहाँ पे हल्का सा पानी का कलर चेंज हो गया है। यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें से आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारी भाप निकल रही है। इसे आपको पीना नहीं है, इससे आपको भाप लेनी है, स्टीम लेनी है। जैसे हम भाप लेते हैं, इस तरह से आपको इससे भाप लेनी है। तौलिए से अपने सर को कवर कर लीजिए और इससे भाप लीजिए। इससे क्या होगा, आपका जो नाक और गला है वो क्लियर होता जाएगा और धीरे धीरे जो आपका कफ जम गया है वो निकलता जाएगा। जब नाक और गला क्लियर होगा तो कफ अपने आप ही धीरे धीरे निकल जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार सांस भी अटक जाती है खांसते खांसते। अब आते हैं दूसरी रेमेडी पे। उसके लिए मैंने चाय के पैन में डाला है 1 छोटा गिलास पानी और इसके अंदर थोड़ी सी अदरक, साथ ही यहाँ पे 2 पीपली मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इस पानी को हमें उबलने देना है। अगली चीज़ जो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वो है 2 लौंग। जो चीज़ें हमने पहले इस्तेमाल करी थी वही चीज़ इसमें इस्तेमाल हो रही है। थोड़ा सा फ़र्क है, क्योंकि इस रेमेडी को अब हम पीने के लिए बना रहे हैं। उससे हमने भाप ली थी, इसे हमें पीना है। इसे उबलने देंगे जब तक कि ये जो पानी है वो आधा न रह जाए। अच्छे से उबाल आने दीजिए, ताकि जितनी भी अदरक है, पीपली है, लौंग है, सबके फ्लेवर पानी के अंदर आ जाए। इसे अच्छे से उबाल दे देना है और धीरे धीरे आप देखेंगे जो इसके अंदर सारी चीज़ें हैं उसकी वजह से इस पानी का कलर चेंज हो जाएगा। अगर आप डॉक्टर की दवाई ले रहे हैं साथ में, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। डॉक्टर की दवाई भी लेते रहिए, साथ में ये जो नुस्खा है वो भी इस्तेमाल करते रहिए। आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। कभी भी जब आप घरेलू नुस्खा यूज़ करते हैं तो कंपल्सरी नहीं होता है कि आपको डॉक्टर की दवाई छोड़नी है। आप डॉक्टर की दवाई के साथ साथ आप
घरेलू नुस्खे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, आपको खांसी या जुकाम से बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अगर आप दवाई छोड़ देते हैं, सिर्फ घरेलू नुस्खे पे आप डिपेंडेंट है, आप सिर्फ घरेलू नुस्खा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर दोनों चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो आपको क्या करना है, भाप भी लेनी है, ये घरेलू नुस्खा भी इस्तेमाल करना है, अगर डॉक्टर की दवाई चल रही है तो वो भी साथ में आपको लेनी है। तीनों चीज़ें जब साथ में लेंगे तो आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। बहुत सारे लोग डॉक्टर की दवाई छोड़ देते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। तीनों चीज़ें आप साथ में ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो पानी है उसे उबलते उबलते काफ़ी टाइम हो गया है। पानी जो है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है और इसकी क्वांटिटी कम हो गई है, कलर भी चेंज हो गया है। अब हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देना है, क्योंकि अब इस रेमेडी को हम यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे वो मैं आपको बता। तो यहाँ पे अब मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब आपको मैं इसका कलर दिखाती हूँ। ये देखिए कलर किस तरह से इसका डार्क हो गया, क्योंकि पीपली, लौंग और अदरक का फ्लेवर इसमें आ चुका है। पानी की क्वांटिटी भी आधी हो गई है। अब क्या करेंगे, इस पानी को हमें छानना है। चलिए इसे छान लेते हैं। कैसे लेना है वो भी तरीका मैं आपको बताती हूँ। तो इस रेमेडी को आपको एकदम तेज़ गरम नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है, क्योंकि गर्मी का टाइम है। गरम तासीर का ये जो काढ़ा हमने तैयार किया है वो भी गरम तासीर का है, और गरम गरम आप इसे लेंगे तो आपको एसिडिटी हो सकती है। तो आपको क्या करना है, इसे छान लीजिए, कप में डाल लीजिए, गुनगुना कर लीजिए, एकदम ठंडा भी नहीं, गुनगुना कर लीजिए। उसके बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। जो शहद होता है वो भी एंटीबैक्टीरियल होता है, गले की खराश को दूर करता है और आपकी खांसी को भी कम करने में मदद करता है। इस तरह से 1 चम्मच शहद मिलाने के बाद इसे आपको पी लेना है, और आप इसे 2 से 3 बार पी सकते हैं एक दिन में। रात को सोने से पहले ज़रूर पीजिएगा, क्योंकि रात को खांसी ज़्यादा उठती है। अगर आपको लग रहा है कि इसे पीने के बाद आपको एसिडिटी हो रही है, तो आप इसे 1 या 2 बार ही पीजिएगा, ज़्यादा नहीं पीजिएगा। तो आप इसे पीजिए, और जो बच्चे हैं उन्हें भी आप इसे दे सकते हैं, पर इसकी क्वांटिटी आधी कर दीजिएगा, ज़्यादा नहीं देना है। तो आप इसे पीजिए और रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आज का वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करें।